वालेकुम फ्रेंड्स, क्या हाल है। उम्मीद करता हूँ आप खैरियत से होंगे। आज हम एक कमरे की वायरिंग करना सीखेंगे जिसमें एक पंखा, एक होल्डर और एक स्विच बोर्ड लगा होगा। चलो फ्रेंड्स, वीडियो की तरफ बढ़ते हैं। Purchase your tracks today. Purchase your tracks today. Purchase your tracks today. तो फ्रेंड्स, सबसे पहले जो मेन वायर है वो ब्रेकर में लगा देंगे। Purchase your tracks today. उसके बाद जो एल फेस है वो तीनों स्विच को क्रॉस कर देंगे Purchase your और जो tracks एन न्यूट्रल है वो पंखा, होल्डर और सॉकेट में एक एक लगा देंगे। Purchase your tracks अब हम स्विच today. के कनेक्शन करेंगे। एक स्विच से पंखे को कनेक्शन दे देंगे और एक स्विच से होल्डर को दे देंगे और सॉकेट को भी साथ वाले स्विच से फेस दे देंगे। तो दोस्तों, इस तरह हमारे कनेक्शन कंप्लीट हो गए हैं। अगर आप मेरे चैनल पे नए आए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन के बटन को प्रेस कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।